पदमपुर उपनिर्वाचन जी पाखी विभिन्न दल प्रचार से जोरदार होगी। पाइकमाल ब्लॉक लौड़माल गांव में कांग्रेस दल एक कर्मी सम्मेलन अनुष्ठित होती है। कांग्रेस विधायक प्रार्थी सत्यभूषण साहू सहित पीसीसी सभापति शरद पटनायक, विधायक संतोष सिंह सालुजा, अधिराज पाणिग्राही और बहु कर्मी जोग देते। 2018 में बीजेपी प्रार्थी प्रदीप पुरोहित विधायक थी बेले विधानसभा चाषीों एमएसपी 2930 टंका करिबा नै आसीथिबा प्रस्ताव को समर्थन करथिले। केन्द्र रे बीजेपी सरकार रही है और प्रदीप जदि उद्यम करिथांते ताहाले केन्द्र एहाकु ग्रहण करिथांता, किंतु प्रदीप पुरोहित को चाषीों स्वार्थ दिशु नथुबारु से नीरव रहिछंती बोली कांग्रेस नेता कहिछंती। फसल बीमा नै चाषीों आंदोलन प्रसंगे बीजेपी प्रार्थी प्रदीप पुरोहित नामांकन भरिबा को जाई जे भली नाटक कले ताहा निंदनीय। केन्द्र रे क्षमतासीन पुरोहित दल चाषीों फसल बीमा टंका अटकाई रखी, एक क्षेत्र में प्रदीप कहीं नीरव बोली प्रश्न करिछि कांग्रेस। 2020-21 चाषी आंदोलन बेले 720 जन चाषी शहीद हो गले, शेष में बाध्य हो कृषि आईन को प्रत्याहार कले केन्द्र सरकार, बीजेपी से प्रसंगे एवं नीरव कहीं बोली मध्य कांग्रेस प्रश्न कर। गोटे मुद्दा सारा भारत वर्ष जो भी कांग्रेस सरकार आसी ऋण छाड़ कर एवं धान रो तांगर जो एमएसपी दर ताकू मध्य बढ़े आज पर्यंत बीजेपी सरकार गोटे मध्य जगार कही पारे कि कौटी प्रीमियम 100 टका ना 50 टका ना 200 टका देखते कौन सी जगार देना जो तेल को 90 टका रे किणुले 80 टका रे किणुले बर्तमान आप 150 टका ऊपर गला आलु प्याज दर दाम जहाँ सब रहा नहीं तुम चाषी ठीक दाम सब्सिडाइज देलनी चाषी लाभ पाऊ ना मूलिया लाभ पा बीजेपी दल के कारण करेंगे जानते ये निर्वाचन मंडल कौन सी थाने जब आखिदृशिया किसी कहते आगे देखिए मानने जहाँ करेस सरकार कर सत्यभूषण साहू कर पदमपुर निर्वाचन खाई देश कथा कहते अंचल कथा कहतु पदमपुर कथा कहतु पदमपुर से कहना तो निश्चित भाव केन्द्र सरकार टिकस बोझ बोझ उपर बोझ बढ़ाऊँच देर डर टिकस सब तो टिकस प्रति चूड़ा मुड़ी में ये सब टिकस होारिद्र्या कर देश को मुड़ी में लगे जीएसटी खई में लगे जीएसटी गुड़ में लगे जीएसटी दही में लगे जीएसटी बड़ बड़ भाषण देकर कहले बड़ बड़ स्वप्न देखे 2014 निर्वाचन आसवा 2 कोटी युवक को चाकरी दू 15 लक्ष टा घर को सब दरदाम सब नियंत्रण जो कह डीजेल दाम के 100 पेट्रोल दाम 100 गैस 1000 उपर तेलर दाम जो 60-70 टाँग 180 टाँग यही प्रकार दरदाम बढ़ी बढ़ी जाऊँ।